दोस्तों मेरे YouTube चैनल में आप लोगों का स्वागत है। ये देखिए, ये जो मल्टीमीटर है इसमें बीप साउंड का प्रॉब्लम है। ठीक है, इसमें जैसे मैं इस मीटर को बीप साउंड में मतलब सेलेक्ट करता हूँ डायोड रेंज पे, तो ये अपने आप बीप साउंड देने लगता है। ठीक है, जो कि बीप साउंड नहीं देना चाहिए। ठीक है, ये देखिए, ये जो बीप साउंड दे रहा है जबकि मैंने दोनों प्रॉप्स को कनेक्ट नहीं किया है। ठीक है, ये देखिए, फिर ये जो बीप साउंड कंटिन्यू बज रहा है। ठीक है, तो हमको क्या करना है, इसको रिप्लेस करना है, क्योंकि मैं इस मतलब ये जो है फॉल्ट हो गया है। ठीक है, कंटिन्यूटी मोड पे रखकर मैंने एसी लाइन को चेक कर दिया था। ठीक है, तो चलिए इसको हम लोग आज रिपेयर करते हैं। इसको पहले ओपन कर लेते हैं, दोनों पेज को खोल लेते हैं, इसमें फॉल्ट क्या है वो देखते हैं। ठीक है दोस्तों, मेरे चैनल पे आप अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, अगर आपने कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। दोस्तों देखिए, मैंने इसको ओपन कर दिया है। ठीक है, मैं इसके पेज वगैरह को साइड में रख देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, एक रजिस्टर हमको यहाँ पे बिल्कुल फटा हुआ नज़र आ रहा है। ठीक है, ये वाला जो रजिस्टेंस है ये जो है फट गया है। ठीक है, यहाँ से ये देखिए, ये वाला रजिस्टेंस जो है फट गया है। ठीक है, जीरो नंबर का था वो रजिस्टेंस, मतलब कंटिन्यूटी मोड शो करता था। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अगर वही वाला रजिस्टेंस नहीं मिलेगा तो उसको हमको शॉर्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, हम उसको मतलब वही वाला तो एसएमडी कंपोनेंट नहीं है रजिस्टेंस अपने पास, तो उसको हम लोग करते हैं शॉर्ट कर देते हैं। ठीक है, अब देखते हैं, अगर आपका भी मीटर अगर ऐसे ही बीप साउंड प्रॉब्लम करें तो आपको ये वाला जो 0 ohms का रजिस्टेंस रहता है, मतलब कंटिन्यूटी मोड शो करता है। ठीक है वो वाला रजिस्टेंस को आपको मतलब वहाँ से बिल्कुल रिमूव करना है और उसको शॉर्ट कर देना है। ठीक है, दोनों टर्मिनल को उसको। ये देखिए, मैंने इसको मतलब शॉर्ट कर रहा हूँ। ठीक है, फिर उसके बाद चेक करेंगे कि मतलब हमारा प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। ठीक है, तो दोस्तों शायद हम लोगों को वो ना चिपक नहीं पा रहा है। ठीक है, तो एक बार और करते हैं ट्राई। ठीक है, तो ये देखिए दोस्तों, मैं इसको मतलब शॉर्ट कर रहा हूँ। ठीक है, सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड आल्सो प्रेस दिस बेल आइकन। तो लगता है हो गया है हमारा शॉर्ट। तो चलिए इसको बस हम लोग अब चेक करते हैं। ठीक है, सामने से कि मतलब ये हमारा जो बीप का समस्या था वो दूर हुआ है कि नहीं हुआ है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, ये जो है बीप साउंड नहीं कर रहा है। ठीक है, कंटिन्यूटी मोड पे सेट करने पर भी। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैं लगाया तो ये जो है बीप साउंड करने लगा। ठीक है, मतलब ये जो हमारा बीप साउंड का जो समस्या था हमारे मीटर में वो जो है सॉल्व हो गया। तो देखिए, मैं लगाता हूँ तो ये देखिए बीप साउंड कर रहा है। ठीक है, जैसे ही निकाल देता हूँ तो वो बंद हो जाता है। तो दोस्तों, हमारा जो है आज का जो समस्या था वो जो है समाधान हो गया। देखिए, ये वाली जगह को आपको शॉर्ट करना है। देखिए, जैसे ही टच होता है तो ये बीप साउंड देने लगता है। ठीक है, तो ये वाला जो है उसको शॉर्ट करना है आप लोग को। ठीक है, तो ये देखिए, मैंने जैसे ही लगाया ये जो बीप साउंड देने लग रहा है। ठीक है, तो दोस्तों, हमारा जो आज का बीप साउंड का जो समस्या था वो जो है समाधान हो गया है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक मार देना। ठीक है, ये देखिए हमारा जो है बीप साउंड दे रहा है। ठीक है, रीडिंग पे मत जाइए, प्रॉप्स जो है ढीला रहता है उसकी वजह से भी होता है। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए थैंक यू। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।